फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज इस वीडियो में हम शेयर करेंगे कि अगर आपकी गाड़ी का स्टीयरिंग में कट की आवाज़ आ रही है या आपकी गाड़ी का स्टीयरिंग है जो चिपक के चल रहा है, अटक रहा है, तो इसका मतलब है कि आपकी गाड़ी के स्टीयरिंग कॉलम में प्रॉब्लम आ गई है। देखिए, ये जो स्टीयरिंग कॉलम है, ये जो मेरी गाड़ी में ये दो जो रीज़न बताया था उन्होंने कि ये 2018 मॉडल की गाड़ियाँ हैं, तो इनमें स्टीयरिंग में ये काफ़ी प्रॉब्लम आई है, इसलिए मेरी मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है और मेरी जो वारंटी है वो ख़त्म हो चुकी थी। उसके बाद इसमें स्टीयरिंग प्रॉब्लम आई थी। तो जैसे मेरी स्टीयरिंग के कॉलम में दिक्कत आई तो मैंने कंपनी में चेक कराया, तो उन्होंने मुझे जो इसका जो परमानेंट सॉल्यूशन है वो रिप्लेसमेंट बताया था कि आप रिप्लेस करा लीजिए स्टीयरिंग कॉलम और 25,000 के अराउंड आपका खर्चा आएगा। तो इसके बाद मैंने गो मैकेनिक वालों से भी कांटेक्ट किया। उन्होंने कहा कि हम तो पूरी असेंबली ही चेंज कर देंगे आपकी, ताकि फिर बाद में प्रॉब्लम ना आए। तो उसमें उन्होंने 40 से 45,000 का कुछ खर्च बताया था। तो फिर मेरे एक नॉन में मैकेनिक थे, अच्छे मैकेनिक है वो, तो उन्होंने जो इसका रिपेयरिंग कॉस्ट लिया, मेरे से रिपेयर किया इन्होंने और उन्होंने मेरे से 2500 रुपये चार्ज किए। उन्होंने ये कहा मुझे कि भाई आपकी गाड़ी की रनिंग 60,000 कुछ अराउंड है, तो अभी ये गाड़ी का स्टीयरिंग मैं रिपेयर कर सकता हूँ, ये रिपेयर हो जाएगा। अगर जैसे गाड़ी की रनिंग बहुत ज़्यादा होती है तो उसमें ये चेंज भी करते हैं। और जो लोकल उन्होंने मुझे बताया था वो 11 से 15,000 रुपये के बीच में खर्च बताया था। तो अगर आपके गाड़ी के स्टीयरिंग के कॉलम में अगर कट की आवाज़ आ रही है या चिपक के चल रहा है, तो आप उसको रिपेयर भी करवा सकते हैं, आप उसको चेंज भी करा सकते हैं, लेकिन परमानेंट सॉल्यूशन तो रिप्लेस ही करा लीजिए। और अगर आप मतलब कि आपकी गाड़ी नई है और कम रनिंग हुई है तो आप उसको रिप्लेस कराएं, कंपनी से रिप्लेस कराएं, मैं ये रिकमेंड करूँगा। और अगर आपकी गाड़ी के जैसे पुरानी होगी या उसमें स्टीयरिंग में मतलब कि कम टाइम पीरियड रह गया और प्रॉब्लम आ रही है, तो आप उसको रिपेयर करा लीजिए, वो आपका आराम से 2-3 साल निकाल देगा। तो आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू।